चूंकि आजकल स्मोक बढ़ रही है और स्मोक की वजह से सांस में तंगी हो रही है, नज़ला जुकाम हो रहा है, बुखार की शिकायत हो रही है, बाहर निकलते हैं तो आंखों के अंदर जलन होना शुरू हो जाती है, एलर्जी की शिकायत हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मैं हकीम अनस हमीद एक न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की हमारी वीडियो स्मोक के हवाले से है। स्मोक की वजह से जो बीमारियां हमारी बॉडी के ऊपर असरअंदाज हो रही हैं, हमें सांस की तंगी हो रही है, गला ख़राब हो रहा है, खांसी हो रही है, नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, रेशा की शिकायत हो रही है, बुखार होना शुरू हो गया है। तो इन सब चीज़ों का जो ताल्लुक होता है वो हमारे लंग्स के साथ होता है, हमारी छाती के साथ होता है। तो याद रखिएगा, जब भी आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम कम हो जाए, इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ जाए, तो आपको नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, रेशा, कीड़ा ये चीज़ें पैदा होना शुरू हो जाती हैं। तो मैं आपको होम रेमेडी बता देता हूँ कि अगर आप उनका इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो इंशाल्लाह ताला स्मोक की वजह से जो बीमारियाँ पैदा हो रही हैं वो ठीक होना शुरू हो जाएंगी। आपने क्या करना है, अपने किचन में से 3 चीज़ें ले लेनी है और एक चीज़ आपने किसी भी पंसार की शॉप पे चल जाना है और उनसे आपने ले लेनी। 3 चीज़ें आपने अपने किचन में से लेनी है और एक चीज़ आपने पंसार शॉप से लेनी है और रोज़ाना उसका इस्तेमाल शुरू कर देना। तो आप देखिएगा कि जो एलर्जी की शिकायत हो रही है, जो मौसम के असरात आपके ऊपर हो रहे हैं, जो स्मोक की वजह से परेशानी आपको हो रही है, वो ठीक होना शुरू होगी। आपने क्या करना, आपने अपने किचन में से 3 चीज़ें ले लेनी। नंबर 1 आपने लेनी है अदरक, नंबर 2 आपने लेनी है हल्दी और नंबर 3 आपने लेना है शहद। 3 चीज़ें करना क्या, आपने 1 कप पानी का लेना है, उसके अंदर आपने आधा चम्मच हल्दी का डाल देना है, छोटा सा टुकड़ा आपने अदरक का डाल देना है और उसे अच्छी तरह पकाना है। जब पकते पकते आधा कप रह जाए उसके अंदर 1 चम्मच शहद का शामिल कर दें। अच्छी तरह मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आपने क्या करना है, किसी पंसार की शॉप से खमीरा गौज़बान ले लेना है। खमीरा गौज़बान ये क्या करेगा, आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेगा, आपको जो मौसम के असरात हो रहे हैं वो ख़त्म करेगा। आपने 1 चम्मच खमीरा गौज़बान का लेकर ऊपर से आपने कावा इस्तेमाल करना। इंशाल्लाह ताला जो मौसम की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशा, केरा, बुखार ये चीज़ें आपकी जो है ना वो ठीक होना शुरू हो जाएंगी और जो सांस में तंगी है वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगा। लेकिन ये अमल आपने 3-4 दिन सुबह शाम करना है, उसके बाद आप दिन में 1 मरतबा जब मर्जी कर सकते हैं। इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप हमें लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो कमेंट करना मत भूलिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर।